सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। मैं हाँ तुहाडा दोस्त परवेज भट्ट, जग पंजाबी न्यूज़ देखते सारे दर्शकों का एक बार फिर तो स्वागत करते हैं। इस टाइम असं खड़े हाँ जी जलंधर बाईपास नकोदर विखे, जो कि जो बाईपास आ कंप्लीट तौर पर जरा बंद किया होया। जरा सामने रोड जा रहा, यह शाहकोट रोड जा रहा, और इधर जरा जलंधर रोड जा रहा, बिल्कुल जरा सेंटर के नाका लगा हुआ बंद किया होया आम लोगों के वलों। जरा रोड आ मेन रोड आ यह, तो पुछते हैं बाईपास से जरा नाका जरा किसान वालों ज आम लोगों के वलों क्यों लगाया गया रोड से रोड जा रहा है चारे पास। तुसी वीर जी तुहाडा की नाम है? मेरा इंद्रप्रीत सिंह जी, मैं जलंधर जोन प्रधान। जलंधर जोन प्रधान जिहड़ा ये प्राइवेट जिहड़े सैक्टर च काम कर रहे उन्हां दे? हाँ जी, जिहड़े आउटसोर्सिंग ते कर्मचारी रखे हुंदे आ। असीं 19 12 वालियां तुहाडे ध्यान च लिया दी, असीं 19 12 वालियां कंप्लीटां हैंडलिंग करदे आ घरां तक। जिहड़ा भगवंत मान बिजली मंत्री इक ठोक के स्टेजां ते कहिंदा आ कि असीं 24 घंटे बत्ती बहाल कीती आ, बहाल तां असीं कीती आ, मरदे वी असीं पए आ लाइनां ते, लेकिन बिजली मंत्री भी भगवंत मान साल भी इन्हां नाल भी मीटिंगां होईआं पर हल एक भी चीज़ दा नहीं होया। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਚੰਗਾ ਅਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ ਲਿਆ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਸੀਗਾ। ਅੱਕ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕੁਛ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇੰਨੀਆਂ 3 ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਨਜਾਇਜ਼ ਹੋਈਆਂ ਮੌਤਾਂ, ਪਤਾ ਵੀ ਆ ਸਭ ਕੁਝ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਣਗੋਲਿਆ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗਰੀਬ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਵੀਰ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਨਾਮ ਆ ਔਰ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਗਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਮ ਆ, ਉਹ ਇੱਧਰ ਮਹਿਤਪੁਰ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਪਰਜੀਆਂ ਦੇ, ਪਰਜੀਆਂ ਕਲਾ ਜੀ, ਪਰਜੀਆਂ ਕਲਾ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆ, ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਦੋ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਆ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਰੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰ ਕੱਲੂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੂਗਾ। ਉੱਤੋਂ SDO ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ 75,000 ਰੁਪਇਆ ਹੀ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਅਫਸਰ ਆ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਕਰਪਟ ਆ, 1.5-1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਤਨਖਾਹਾਂ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਢਿੱਡ ਨਹੀਂ ਭਰਦੇ। ਅੱਜ ਜੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈਏ ਤਾਂ 10 ਰੁਪਏ ਮਿਨੀ ਮੁੱਲ ਪਾ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ 75,000 ਲੈ ਲਓ, ਉਹ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਰੁਪਈਆ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ 58 ਸਾਲ ਤੱਕ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨੀ ਸੀਗੀ, 38 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਬਣਦਾ ਜੀ ਜੇਕਰ ਉਹ 58 ਸਾਲ ਤੱਕ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਾ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਮੰਗਿਆ ਹੀ 15 ਲੱਖ ਸੀਗਾ ਕਿ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਇੱਕ ਉਹਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰੋ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਸਾਥੀ ਨੂੰ। ਉਹ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ 75,000 ਲੈ ਲਓ, ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਭੋਗ ਤੇ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲ ਰੁਪਈਆ ਨਹੀਂ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਕਿੰਨੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜੌਬ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਜੀ ਇਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਹ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਦੇ ਜੀ, 8-9 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਚੇ, 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜੀ, 10 ਸਾਲ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਓ ਇਹ ਪੀੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੱਚਿਆਂ ਦੀ ਚੱਲ ਗਈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਵੀ ਖਬਰ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਅਧਿਆਪਕ ਵੀ ਇੱਕ ਕੱਚਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ। ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਆ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਰਿਵਾਰ ਸੜਕ ਤੇ, ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਆ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਵੀ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਮਨਾ ਕਰਤਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਿਆਉਣੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰੋਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਥੱਲੇ ਲਾਗੂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਹ ਦਿਖਾ ਦੇਵੇ ਸਰਕਾਰ ਸਾਨੂੰ। ਜੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣੂਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਮ ਚੱਕਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜੀ ਜਾਮ ਰਹੂਗਾ ਜੀ ਇਹ ਚੌਂਕ। ਜਦੋਂ ਪਲੱਸ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਸਦੱਸਿਆਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਅਤੇ ਵੀਰ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤੀਆਂ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਬਾਕੀ ਚੋਣ ਤਾਂ ਹੋਣੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਜੋ ਚੋਣ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ 12 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਅਲਰਟ ਹੋਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਮੋਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਆ, ਬੱਚੇ ਆ ਜੀ, 12 ਲੱਖ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੱਸੋ ਜੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਤੁਹਾਡਾ ਸੀਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ, ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦਾ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਜੀ। ਮਹਿਕਮਾ ਜੋ ਦਿੰਦਾ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ 5 ਲੱਖ, ਮਹਿਕਮਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਆ, ਮਹਿਕਮਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਆਰਥਿਕ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜੀ, ਉਹ ਹੱਕ ਆ ਉਹਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆ।
वो हक है जी वह जिमें सरकारी किसी बंद की डैथ होंगी उन्होंने 50 लाख रुपया मुआवजा मिलता साढ़ा 5 लाख रुपया जी वो हक है जी वह ये कोई नहीं है गलती ना जान गई मुलाजमान ने कोई परमिट नहीं लिया मुलाजमानी गलती है। ये एक नहीं हो हादसे जी पंजाब तुम दस्या तुहाडे ध्यान च नहीं लिया 250 तो उपर मुंडा साडा इन्हां दी अणगहलियां करन मर गया जी असी कल साडी भी वारी आ अज इन्हां दी नहीं कोई इन्हां दे हक च नहीं खड़ रहा सर कल साडी की गरंटी आ कि साडे हक च कोई खड़ूगा कलों मैं भी उस लाइन ते चढ़ना मैं मैनूं की पता मेरी कल हो जाए परसों हो जाए की पता कुछ नहीं पता जी इंश्योरेंस मिलना पहला दस चुके जी असी अपनी लड़ाई लड़ी है संघर्ष किया उस मेहनत का फल मिलिया ना कि सानू डिपार्टमेंट कुछ दे रहा है ठीक है अणगहली लागू कराया जी लाठी चार्ज हो सन एस एच ओ सिटी नकोदर भूषण जी उन्होंने नाल गलबात हुई है तो गलबात करते हैं उन्होंने नाल की गल हुई सी एस एच ओ साहब स्वागत है तुहाडा जग पंजाबी न्यूज़ से जी की गलबात हुई जी इत्थे ते हुण तुहाडी की गलबात हुई जी इन्हां नाल श्रीमान जी गलबात चलती पई है जी अच्छा ठीक है जी जी अपने महकमे के एस डी ओ साहब आ चुके ने एक्शन साहब आ रहे हैं जी जिहड़ी भी गलबात होगी वो देख लेंगे की करते जी सन एस एच ओ सिटी भूषण जी तो हजे तक कोई जी इन्होंने सैटिस्फाई वाली गल जी नहीं हुई है तो वेट कर रहे हैं जेडे एक्सीएन साहब जी तो उसके आने जी गलबात सारी की जाएगी परमिशन मिली सी कि एक बिजली मुलाजम ने जोड़े उन्होंने करंट लग के डैथ हो गई जिस संबंधी ये आए से उत्थे कट्ठे तो जो इन्हों की मंगा सी वो उत्थे बिजली डिपार्टमेंटल पहला इन्हों की आपस नहीं हुई सहमति तो इस संबंधी इतने इन्होंने फिर रोस प्रदर्शन किया है तो हूँ इन्हों गल चल रही है बाकी देखते हैं जो ये कहेंगे उस संबंधी कार्रवाई एस एच ओ साहब उन्होंने कहना कि असं पहला थाने गए थे साड़ी उत्थे सुनवाई नहीं की गई की कहना इस वे इदा की कोई गल नहीं हुई जी मेरे को आए थे असं उन्होंने बयान लिखाने को कहा बट वो कहते असं सलाह कर लीए उस संबंधी असं दस दें बाद जी तो इन्हों मतलब कोई तो गल हुई होगी जो इतने आके धरना लाना बिजली जो एस डी ओ ने उन्होंने इन्हों की सहमति नहीं हुई किसी गलते जिस संबंधी इतने आके इन्होंने हक जी तो हूँ थोड़ी गलबात हुई जी बिजली महकमे वाले चल रही जी गलबात हजे उन्होंने देखते आपस उन्होंने गलबात चलते उस संबंधी जो रिजल्ट निकलूगा तुम दस इन्हों की मंग है जी इन्ह की मंग है जी एक नौकरी तो कुछ जी आर्थिक मदद होंगी जी मंग है वो तुम लगता जी पूरी की जाएगी बिल्कुल उन्होंने गल चल रही है जो उन्होंने होगी जो प्रोटोकॉल के हिसाब से रुक धन्यवाद जी थोड़ा बहुत बहुत सन जतेंद्र कुमार एस एच ओ नकोद मैदपुर एक्सीजन तो है जी दस तो सकते हो जी की गल हुई है तो हूँ तक इन्हों का की मसला जो सॉल्व होया जी इन्नी गल ही दस दौ कुछ कमिटमेंट नहीं चाहते को मैदपुर एरिए हाँ जी अपने सी एच बी काम जी फैटल एक्सीडेंट हो जी बड़ी मंदभागी घटना हुई है जी तो उस इन्हें जो असी इन्हों कंपनसेट कर रहे हैं इनिशियल स्टेज के उत्ते उस सहमत नहीं है एग्री नहीं कर रहे जी हजे तक इन्होंने हूँ हो गई है जी जी असी जरा 5 लाख एक्स ग्रेशिया का जी इनिशियल स्टेज पर जिन्होंने चैक दे रहे हैं जी धन्यवाद जी ता बहुत बहुत बस ये सन एक्सीजन साहब की एक्सीजन साहब ने दसिया कि हूँ जोड़ा इन्हों का कॉम्प्रोमाइज़ की जी गल हो गई है तो वो जोड़े उन्होंने आगू आ गल कर गए उन्होंने नाल तो सारी डिटेल दसद जी उन्होंने आगुआ के नाल की इन की गलबात हुई है तो उन्होंने नाल ही आप गलबात करते हैं
ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪੇਜ ਲਾਵਾਂਗੇ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ पोस्टमार्टम की जिहड़ी गतिविधि अर्ली अर्ली मॉर्निंग हो रही है अर्ली मॉर्निंग हो जाएगी इस तरह तुम्हें बयान लिखे पहले नहीं अजे बयान नहीं लिखने तुम जाके हमने ही कोशिश करो जो फैमिली मैंबर है स्टेटमेंट दे दौ जी सर ठीक है जी वो दे जन और रात को कुछ टाइप होकर सवेर में आप फार्म भर भुर के किन्ने बजे काम ठीक है सर बयान पहला दे दो ठीक है जी ठीक है स्टेटमेंट लिखा के जो लिखा जो हम चल जाओगे रफ्ट लिख के सवेर तक 9-10 बजे सर किस गल सैटिस्फाई कराया इधर एस डी ओ साहब उन्होंने प्रधान साहबान परिवारक मैंबर की पूरी संतुष्टि बेसिकली इन्हें मुख मंग यही कि जो परिवारक मैंबर है किसी प्राइवेट फर्म एडजस्ट करवाने उपराला किया जाए वो लिख के मंग रहे थे वो मैं देता है जी धन्यवाद जी ता बहुत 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 लंबा समा जरा लगभग इन्होंने 3 घंटे का जरा नकोदर मेन बाईपास जलंधर बाईपास नकोदर विखे जरा धरना कंप्लीट तौर पर जरा बाईपास बंद किया अखीर दे उच्च अधिकारियों वालों जोड़े बिजली बोर्ड के उच्च अधिकारियों वालों इन्होंने सैटिस्फाई करवाया गया। हाँ जी सर की कहना चाहोगे जी असी एक गल कहनी चाहते हैं चलो संघर्ष किया तो साड़ी जित हुई है संघर्ष की सानू इन्ना है कि मीह बारिश का बाकी देख लिया वरना ठीक है जी, जी, जी। जो असी मंगा रखिया सीगियां साड़ी मुख मंगी सीगी साड़ी भैन नू साड़ी बेटी नू परिवारक मैंबर चला गया तो उहदी जगह ते सानू बनदी नौकरी दित्ती जावे उहदे विच साड़ी डिबेट लगातार प्रधान दीदी चलदी चलदी रही आ उहदे विच जिहड़ी प्रशासन दे नाल गलबात करके अते मैनेजमेंट नाल गल करके साडू उह नौकरी दा जिहड़ा हल कर दित्ता गया आ ते असीं इहो ही मंग सी बाकी जिहड़ियां जिहड़ियां मंगां इह सारियां साडियां मंग के सानू चिट्ठी पत्र जारी प्रधान साहब इह लैटर दे विच की लिखिया गया जो तुहाडी संतुष्टी है इस चीज़ दे नाल इहदे विच जी जिहड़ा साडा एक्सग्रेशिया जारी कीता जिवें कि महकमे ने सानू 5 लाख रुपया एक्सग्रेशिया दित्ता इंश्योरेंस क्लेम मतलब इंश्योरेंस दा साडा दित्ता आ उह तां चलो इन्हां ने आपां फर्ज आ महकमे का कि आप जो उन्होंने सानू रखा है तो साड़ी सेफ्टी भी करनी उन्होंने फर्ज आ बट जो कि आप एक्सग्रेशिया एक लिखती हों एक बार भरोसा हों एक उच्च अधिकारी वालों एक कितने ये उच्च अधिकारी कह रहे थे जी असं नहीं लिख के देंगे साढ़े को तो पावर ही है नहीं आ हूँ संघर्ष ने ही अच्छ पावर इन्हों दी है उपरों तो नहीं आ गई कि रब ने कि अफसर ने तो नहीं उपरों पाती ये तो संघर्ष ने इन्हों पावर दी है कि तू इन गल चिट्ठी लिख के जारी कर ये सब संघर्ष के सिर पर ही चुक लिया गया जी। हाँ जी जी धरना समाप्त कर लिया गया है क्योंकि जी मेन मंग सी साड़ी जिम्मे कि प्रधान जी ने दस कि जी बेटी नौकरी किसी घर का जी चल जाना जी बहुत दुखदायक गल आ हूँ मेरे परिवार से मैं अपना अपने तो गल दसदा मेरे परिवार से आप दो भरा हैं जी जे मैं कलू बाई दा रब ना करे मैनू कुछ हुंदा तो मेरे परिवार नू कलू कौन सांभूगा इसे गल असी साडी जथेबंदी ही इसे करके ही लड़दी आ असी लोकां लई लड़दे आ लोकां लई साडी जिंदगी कुर्बान आ लोकां दी अज जित होई आ इत्थे नकोदर दे विच बहुत घट धरना लगता है कितने हो गया नहीं तो कोई नहीं इन्नी क्योंकि गल बैठ के अगले अफसर सुन लेंदे आ पर हुण टाइम उदां दा सीगा एक्सीडेंट भी मतलब इदां दा हो गया इह सही भी हुण सानू भी मजबूरन सड़कां ते आउणा पैंदा लोकां नू भी हरासमेंट आउंदी असी लोकां तों भी माफ़ी मंगदे आ कि इन्ना घूमण मतलब घूम के दुबारा जाना पैंदा खासकर एक मीडिया तबका भगवंत मान सरकार कहिंदे चैनल बंद कर रही है ना जी अज तां समूह पंजाब दे जिन्ने मीडिया वाले सर्कल हैगा आ मीडिया नू साडी जथेबंदी दा नोट कर लो असी पावरकॉम दे ठेके वाले आ जी इक्को ही आ जद मर्जी सानू जी सद के याद कर लियो असी तुहाडे नाल मोढ़े नाल मोढ़ा ला के खड़े आ जेकर सरकार तुहानू सरकार दा अटैक उन्हां ने अटैक करना जे बिकोगे नहीं तां उन्हां ने मतलब कहण दा भाव आ पहलां तां ऑफरां चलदियां सानू भी ऑफरां बहुत सरकार ने दित्तियां कि तुहानू कल्लिआं नू रैगूलर कर दिंदे आ आ जाओ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਰੈਗੂਲਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਹੈਗਾ ਥੱਲੇ ਵਰਕਰ ਤਾਂ ਮਾਰੀ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜੇ 400 ਮੁੰਡਾ ਨਕੋਦਾ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਕਪੂਰਥਲੇ 'ਚ ਕਰਦਾ ਜੇ 10-7 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਰੈਗੂਲਰ ਹੋ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਥੱਲੇ ਵਰਕਰ ਦਾ 350-400 ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੁਕਸਾਨ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਸੋ ਇਹੀ ਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਪੀਲ ਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਜਗਾ ਲਓ ਆਪਣੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਪੀਲ ਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਾਥ ਅਸੀਂ ਆਪ ਦੇਣਾ ਪੰਜਾਬ ਅਸੀਂ ਆਪ ਬਚਾਉਣਾ ਆ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖਿਆ ਜੀ
जी काफ़ी टाइम का हो गया सी हूँ समा क्योंकि बाकी काम भी कराने होंगे समा यदा लगभग चार साढ़े चार पाँच घंटे रहा जी ऑलमोस्ट जिहड़ा तुसीं नकोदर हॉस्पिटल दे विच जिन्हां दी मौत हो चुकी है उन्होंने तुसीं बॉडी इत्थे रखी है तो उन्हां दा हुण जिहड़ा संस्कार कर दिता जाएगा जी। हाँ जी जी वह अगली कार्रवाई लई मतलब महतपुर गए हैं जी अपनी उन्हां दी कार्रवाई करके और सवेरे फिर एस एस ओ साहब कहिंदे कि पोस्टमार्टम सवेरे 10 बजे तक कर दिता जाऊगा तो कल संस्कार कर दिता जाऊगा जी 1-1.5 बजे तक जी। धन्यवाद जी तुहाडा बहुत बहुत जी। मीडिया का भी धन्यवाद करते हैं जी जो इन्नी मौसम खराब दे विच भी सानू कवरेज करते हैं क्योंकि तुसीं ही एक थंब हो कि जिहड़ी साडी गल लोकां तक पहुंचाउणी आ इहदा लोकां नूं भी अपील करते हैं जी असीं एक दूजे का साथ दिओ जी एक दूजे दे लत्तां ना खिचो। एक गल हो रहा कि असीं सरकार नूं भी ये चेतावनी भी दिंदे आ ते अपने वल्लों इस मंच तों असीं अपील भी करते हैं असीं आउण वाले दिनां च वड्डे संघर्ष करांगे असीं इस इत्थे आउटसोर्सिंग च कम करदे आ असीं पक्के होवांगे असीं सरकार नाल लड़ के अपना संघर्ष करांगे जिथों तक भी साडे को संघर्ष होगा असीं लगातार अपना संघर्ष करांगे। 13 जून नूं साडा हैड ऑफिस पटियाले विखे बड़ा वड्डा धरना मुजहरा आ वो साडी रेगुलेशन का करके आ जिहड़े हादसे होण डए आ इहनां नूं इहनां दे पक्के जिहड़े मुआवजे आ इहनां दा प्रबंध कराउण वास्ते साडे कढे होए कामां नूं बहाल कराउण वास्ते वड्डा संघर्ष आ ते असीं तुहाडे दे थ्रू सरकार तक इह गल पहुंचाउणी चाहुंदे आ कि इह सरकार नूं पता लग जाए कि आने वाले दिनों अं वा संघर्ष कर जा रहे हैं। धन्यवाद धन्यवाद जी तुहाडा बहुत बहुत गलबात करने के लिए। तुसीं देखिया कि जिहड़ा कंप्लीट जिहड़ा नकोदर जिहड़ा बाईपास आ जलंधर तो जिहड़ी सड़क आ रही थी मेन बाईपास जिहड़ा सीगा कंप्लीट तौर पर बंद किया गया सी लगभग 3-4 घंटिया का जिहड़ा इत्थे जिहड़ा ब्लॉक किया गया सीगा इह और इहनां दीआं मंगां जिहड़ियां सारियां मंग लईआं गईआं और जिहड़ा धरना जिहड़ा इत्थों चक लिया गया। धन्यवाद जी तुहाडा बहुत बहुत जग पंजाबी न्यूज़।